यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। किन्नरों के बीच हुआ विवाद, खींचतान के बीच एक दूसरे के हाथ पैर तुड़वाने की दी सुपारी। अजमेर में किन्नरों के बीच उपज विवाद, आज सड़कों पर आ गया गुटबाजी और प्रभु सत्ता की आपसी खींचतान के चलते दो गुटों में बटे किन्नर एक दूसरे के हाथ पैर तुड़वाने की सुपारी तक दे रहे हैं। कुछ इसी तरह से मसले का निस्तारण प्रशासन के माध्यम से करवाने की मांग करते हुए किन्नर गद्दीनशीन काजल बाई के समर्थकों ने जिला प्रशासन को शिकायत कर कार्रवाई की मांग की। उन्होंने बुलाया जी मुझे मकराना से, ऐसे बोले कि मेरी डेरे की डोर लेके मेरे साथ चलना, मेरे साथ घूमना, तुझे जो मिलता है बाटा वो बाटा मैं दूंगी। लेकिन मुझे पता चला, हम गए थे डेरे के ऊपर, ठीक है, डेरे के अंदर हम गए थे तो उनको गुरुजी ने बोला कि दंड दे दो, तो उन्होंने दंड देने का इनकार कर दिया, बोले मैं नहीं दूंगी इतने का दंड। तो ऐसे नीचे उतर गए। फिर मुझे पता चला और जानवी मनीषा के घर पे हम गए थे। मुस्कान भाई, मैं, सुल्तान, जानवी भाई, मनीषा भाई, इन्होंने मीटिंग करी है किसके, इनके काजल भाई के पेट हाथ पर तुड़ाने के लिए, ठीक है। तो मुझे पता चला तो मैं इनके वापस पास में गई, उनको जो भी बात थी मैंने बता दी डर के मारे, ठीक है। और मुस्कान को हमारा कहना ये है तो उसको बंद करो, ये फिर हमारे दयार के अंदर ला के छोड़ो, ठीक है जी। मेरा कहना यही है प्रशासन से। नाम पायल जी। कोतवाली थाना पुलिस ने शनिवार को ई रिक्शा चोरी के दो आरोपियों को किया गिरफ्तार, जिन्हें न्यायालय में पेश कर न्यायालय द्वारा पीसी रिमांड पर भेजा गया। 19 अप्रैल को कोतवाली थाने में परिवादी रियाज मोहम्मद ने आगरा गेट से अपना ई रिक्शा चोरी का मुकदमा दर्ज करवाया, जहां पीड़ित की शिकायत के आधार पर कोतवाली थाना पुलिस ने शिकायत दर्ज कर सीसीटीवी फुटेज और अन्य माध्यमों से आरोपियों की तलाश शुरू की थी। कोतवाली थाना पुलिस ने कार्रवाई को अंजाम देते हुए आरोपी संजय नगर निवासी इरफान और
दरगाह बाजार निवासी लादेन को पुलिस ने शनिवार को गिरफ्तार किया। जानकारी देते हुए कोतवाली थाने के एसआई शिवलाल ने बताया कि आरोपियों को न्यायालय में पेश किया गया, जहां से न्यायालय द्वारा आरोपियों को रिमांड पर सौंपा गया। इनको ई रिक्शा चोरी में गिरफ्तार किया है। 19 तारीख को मुकदमा दर्ज हुआ था, जिसमें मुलजिमों की तलाश की गई। तलाश कर मुलजिम गिरफ्तार किए गए, कोर्ट में पेश किए हैं और इनसे ई रिक्शा बरामद करना है, बरामद करेंगे, वापस कोर्ट पेश करेंगे। किस आधार पर पकड़ा इनको तलाश किए मुखबिर की सूचना और फुटेज की सहायता से। ई रिक्शा उतार आगरा गेट वालू गोमा गली के पास में से चोरी किया था। किसने दर्ज कराया था परिवार में? ये रियाज मोहम्मद है, आगरा गेट का रहने वाला, उसने दर्ज। चोरी करने वाले कौन है? तो चोरी करने वाला इरफान कंचन नगर का रहने वाला है, अलादीन लादेन ये सलाउट मोला दरगाह क्षेत्र का रहने वाला है। दोनों क्या दोस्त थे क्या? दोस्त क्या साथ साथ रिक्शा चलाते हैं। पुष्कर देवनगर इलाके में 2016 में युवक की हत्या के मामले में 6 साल से फरार आरोपी खारीकुई निवासी किशोर छबलानी को पुलिस ने किया गिरफ्तार। पुलिस आरोपी से पूछताछ जारी है। थाना पुलिस के अनुसार आरोपी छबलानी की गिरफ्तारी पर पुलिस मुख्यालय की ओर से 2000 रुपये का इनाम घोषित था। छबलानी के खिलाफ क्रिश्चियनगंज थाना और अन्य थानों में करीब 6 प्रकरण विचाराधीन हैं। मुखबिर से सूचना मिली थी कि छबलानी खारीकुई इलाके में देखा गया है। सूचना पर पुलिस दल ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। वांछित अपराधी है श्री किशोर छबलानी, पुत्र परशुराम जाति सिंधी, निवासी खारीकुई, कोतवाली थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं। पुष्कर में वांटेड है ये, जिनको हमने डिटेन किया है और पुष्कर थाने को सूचना की। क्या वांछित अपराधी इनामी है? इनामी है 2000 का। अच्छा, ये पुराना मुकदमा है पुष्कर थाने का। शुक्रवार को अजमेर के जीएलओ ग्राउंड में लोअर प्रीमियर लीग क्रिकेट टूर्नामेंट का आगाज हुआ। इसमें 6 टीम भाग लेगी। 7 दिवसीय क्रिकेट प्रतियोगिता में डे नाइट क्रिकेट मैच आयोजित किया जाएगा। के जीएलओ ग्राउंड में लोअर प्रीमियर लीग क्रिकेट टूर्नामेंट का आगाज हुआ। 22 अप्रैल से 28 अप्रैल तक आयोजित सभी का हार्दिक स्वागत। कुल 6 टीमें भाग लेगी। 7 दिवसीय क्रिकेट प्रतियोगिता में डे नाइट। जी सर, आज टूर्नामेंट का आगाज हुआ। ये LPL 2 है, डे नाइट मैच होंगे। देयर आर 6 टीम्स और बार एसोसिएशन अजमेर की ओर से ये आयोजन कराया जा रहा है। ये अध्यक्ष महोदय है, इनकी कार्यकारिणी सबको और बार एसोसिएशन अजमेर के सारे ही अधिवक्तागण को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ इस अवसर पर। और 6 टीम पार्टिसिपेट कर रही है। 22 से 28 तक चलेंगे मैच और इनके मैच आराम से सफलतापूर्वक आयोजित होंगे। इसके लिए मेरी ओर से और पूरे सारे जैसिब के जुडिशियल ऑफिसर्स की ओर से और अजमेर की जनता की ओर से, सबकी ओर से धन्यवाद कि इनका आयोजन सफल होवे और इनका सर्वांगीण विकास होवे, बार का नाम रोशन होवे। धन्यवाद। अलवर के रामगढ़ कस्बे में मंदिर में चल रहे बुलडोजर ने अजमेर में भी रोष का माहौल पैदा कर दिया। दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग। अलवर के रामगढ़ कस्बे में मंदिर पर चल रहे बुलडोजर ने अजमेर में रोष का माहौल पैदा कर दिया है। लगभग 300 वर्ष पुराने बताए जा रहे मंदिर को तोड़ने की कार्रवाई के खिलाफ विश्व हिंदू परिषद ने जिला कलेक्टर को राज्यपाल के नाम ज्ञापन सौंपकर। सर, राजगढ़ में जो घटना कारित हुई है, 300 साल पुराने मंदिरों को तोड़ा गया है और हमारी धार्मिक आस्थाओं को कुठारघात किया है, उसके लिए हम ज्ञापन देने आए हैं। क्या मांग करते हैं? सर, हम मांग करते हैं कि जो हमारे आस्था का केंद्र हमारे मंदिर हैं, जो हमारे माँ बाप हैं, जिन्हें हमें जीर्णोद्धार करके हम मंदिर में प्रतिस्थापित करते हैं, उनको आज इस तरह से कटर से उनको तोड़ा गया है, मंदिर को ढहाया गया है। ये हमें बिल्कुल सहन नहीं करेंगे। क्या कारण है तोड़ने का? सर, अभी जो माहौल चल रहा है, क्या ऐसे माहौल में मंदिरों को तोड़ा जाना क्या उचित था? जिस तरह का माहौल चला था, क्या ये परमिशन किसने दी मंदिर को तोड़ने की? हम ये पूछना चाहते हैं, क्या उनको नोटिस दिया था कि मंदिर हम तोड़ेंगे? 300 साल पुराना मंदिर है, 64 पुराना मंदिर है और जहाँ के मंदिर से आस्था जुड़ी हुई थी। सबसे बड़ी बात यह है कि कोने पे शिव मंदिर था, बाकी मंदिर को छोड़ दिया, शिव मंदिर को तोड़ दिया गया, इस तरह से ढहा दिया गया। वहाँ के लोग रो रहे हैं, बिलख रहे हैं और उनकी सुनी नहीं जा रही। क्या चाहते हैं आप? सर, हम चाहते हैं कि उन मंदिरों को वापस से पुनः
स्थापित करें जीर्णोद्धार मान सम्मान के साथ। आज कहाँ पर आए हैं? सर हम अजमेर में आए हैं कलेक्टर साहब को, राज्यपाल और मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन। आपका नाम? प्रमिला शर्मा, एडवोकेट, राजस्थान हाई कोर्ट ब्रज भूमि कल्याण परिषद की मैं विधि प्रमुख। 250-300 वर्ष पुराने शिव मंदिर और हनुमान जी मंदिर को बुलडोजर और जेसीबी के द्वारा औरंगजेब की नीतियाँ जो रही है इस देश में, उस तरह से उसको जो है हिंदू समाज को अपमानित करने की दृष्टि से उठा दिया गया है। हम उसका घोर विरोध करते हैं। आज राज्यपाल महोदय के नाम जिलाधीश अजमेर को ज्ञापन दिया है, उन मंदिर को पुनर्स्थापित किया जाए, पूर्ण विधि विधान से किया जाए, और जिन्होंने मंदिर ढहा है, जो दोषी लोग हैं, उनको तुरंत निलंबित किया जाए, उन पर मुकदमा दर्ज किया जाए, अन्यथा हमें आंदोलन करने पर मजबूर होना पड़ेगा। शशि प्रकाश, विश्व हिंदू परिषद। भीषण गर्मी के देखते पुष्कर के डियर पार्क में हिरणों की जीवनी वन विभाग व भामाशाहों पर निर्भर। भीषण गर्मी में डियर पार्क में हिरणों की जीवनी वन विभाग व भामाशाह पर निर्भर क्षेत्रीय वन अधिकारी अश्विनी पारिक ने बताया कि भीषण गर्मी में वन्य जीवों की देखरेख बहुत अच्छे से की जा रही है। समाज सेवी लोगों की मदद से रोज सुबह हरा चारा खिलाया जाता है और वन्य कर्मचारियों द्वारा इनको रोज दिन में दाना खिलाया जाता है। पीने के पानी के लिए लगभग 3 से 4 पानी के पोट बनाए हैं, जिनमें वन्य कर्मचारियों द्वारा सुबह शाम उनकी देखरेख की जाती है। डियर पार्क में अभी लगभग 65 हिरण, जिसमें करीबन 40 मादा हिरण है और करीबन 25 नर हिरण उसमें पार्क में मौजूद है। पुष्कर का डियर पार्क पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र बना हुआ है, जिससे इसको हर रोज सैकड़ों लोग देखने के लिए आते हैं। अभी जिस तरह से भीषण गर्मी हो रही है, तो उसमें आप वन्य जीवों की देखभाल किस प्रकार कर रहे हैं? वन्य जीवों की देखभाल तो यहाँ पे वाटर पॉइंट्स बना रखे हैं हमने पूरे एरिया में, और यहाँ पानी की प्रॉपर सप्लाई करके और इनकी उस व्यवस्था उस तरह से की जाए। इनके खाने पीने का और किस तरह से आप? खाने पीने का इनके सुबह चारा वगैरह है और दाना वगैरह दिया जाता है। ये भी समाज सेवक की और हमारे जो स्टाफ है उनकी मदद से हम लोग ये काम कर रहे हैं। तो इनकी देखभाल के लिए वन्य अधिकारी कोई और कर्मचारी? हमारी केयर टेकर हैं मौसर देवी, वो रहती है हमेशा यहाँ पे, वो ही इनकी देखभाल कर रहे हैं। आपका परिचय? मेरा नाम अश्विनी पारिक, क्षेत्रीय वन अधिकारी पुष्कर। जगत पिता ब्रह्मा मंदिर की अस्थायी प्रबंधक समिति के अध्यक्ष अंशदीप जिला कलेक्टर तीर्थ नगरी पुष्कर पहुंचे। अजमेर जिला कलेक्टर और जगत पिता ब्रह्मा मंदिर की अस्थायी प्रबंधन समिति के अध्यक्ष अंशदीप गुरुवार को तीर्थ नगरी पुष्कर पहुंचे। पुष्कर पहुंचने पर जिला कलेक्टर अंशदीप ने जगत पिता ब्रह्मा मंदिर का जायजा लिया। जिला कलेक्टर ने गर्भगृह की जर्जर हालत को नजदीकी से देखा। मंदिर में स्थित प्राचीन ग्रंथालय में रखे प्राचीन साहित्य और पांडुलिपियों को तुरंत सुरक्षित करने के आदेश दिए। वहीं मंदिर के पिछले हिस्से में बनी गौशाला की व्यवस्थाओं का जायजा लिया। उसके बाद जिला कलेक्टर ने पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के कार्यकाल में बने नवनिर्मित एंट्री प्लाजा का भी जायजा लिया। इससे पूर्व एक लंबे समय से अटके पड़े मंदिर में जीर्णोद्धार को लेकर मंदिर प्रबंधन से जुड़े अधिकारियों की बैठक ली। उस क्रम में आज बैठक ली गई, तो आज एक राउंड भी लगाया गया है कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या आवश्यकता है। परिसर के अंदर और परिसर के बाहर अलग अलग नियम है, जिसके तहत पुरातत्व विभाग से हमारे को परमिशन मिलेगी। इस संबंध में पूरा का पूरा जो लिस्टिंग है वो करवाए जाने के निर्देश दिए गए हैं, और आगामी आने वाले 1-2 सप्ताह के अंदर हम एक दोबारा बैठक करेंगे, जिसमें ASI के लोगों को भी बुलाएंगे, स्टेट आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट को बुलाएंगे, ताकि जल्द से जल्द इसकी परमिशन मिल सके। और हमारे यहाँ पर जो ब्रह्मा जी का मंदिर है उसके अंदर यात्रियों के लिए और ज़्यादा सुविधा भी हो सके, और हम चाहेंगे कि और ज़्यादा से ज़्यादा लोग भी हमारे ब्रह्मा मंदिर के अंदर ऐसा ही कोशिश। सर एंट्री प्लाजा लंबे समय से बंद है सर, उस संबंध में कोई कमा? उसके अंदर देखिए एक लीगल पेज फंसा हुआ है, उसके संबंध में भी जो परमिशन लेना है, उस परमिशन की प्रक्रिया भी अगली बैठक के अंदर हम उसको चालू करवा देंगे, ताकि वो जल्दी से जल्दी उसका परमिशन आ जाए और उसको भी हम आगे चालू कर सकें। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज। आपकी YouTube न्यूज चैनल को सब्सक्राइब व शेयर करें।